एक बार राधा ने कृष्ण से पूछा, गुस्सा क्या है? कृष्ण ने खूबसूरत जवाब दिया, किसी की गलती की सजा खुद को देना। राधा ने कृष्ण से पूछा, दोस्त और प्यार में क्या अंतर होता है? कृष्ण ने मुस्कुराकर कहा, प्यार सोना है और दोस्त हीरा। सोना टूटकर दोबारा बन सकता है मगर हीरा नहीं। राधा ने पूछा, मैं कहाँ हूँ? कृष्णा ने कहा, मेरे दिल में, मेरी सांसों में, मेरी धड़कन में, मेरे तन मन में, तुम हर जगह हो राधे। राधा ने फिर पूछा, तो फिर मैं कहाँ नहीं हूँ? कृष्णा ने कहा, मेरी किस्मत में। राधा ने फिर कृष्णा से पूछा, प्यार का असली मतलब क्या होता है? कृष्णा ने हंसकर कहा, जहाँ मतलब होता है वहाँ प्यार कहाँ होता है?